बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। तो आज मैं आपके सामने एक नई रेसिपी के साथ हाज़िर हुई हूँ। तो रेसिपी बहुत ही आसान है। तो आज हम बनाने वाले हैं कहवा। तो उसके लिए सबसे पहले मैंने ले लिया है एप्पल और ऑरेंज। इसको सबसे पहले आपने साफ़ कर लेना है, दोनों को धो लेना है अच्छी तरह, ताकि इसके ऊपर जो जर्म्स हैं, जरासीम हैं, वो उतर जाएं। और उसको उसके बाद काट लेना है। मैंने इसको ऑरेंज और एप्पल को काट लिया है। देखें जी, आपने इसको इस तरह काट लेना है और इसके जो बीज हैं वो आपने रिमूव कर देने हैं। अपने इसके बीज इसने आपने रिमूव कर देने हैं। बहुत ही आसान कहवा है ये, और आपको किसी ने नहीं बताया होगा पहले इस तरह की रेसिपी। ये देखें, बहुत हेल्दी रेसिपी है। और ये सर्दियों में जब आपको नज़ला ज़ुकाम तंग करता है तो आप ये बनाएं और फ़ौरन ठीक हो जाएगा। तो उसके बाद मैंने ऑरेंज ले लिया था और ऑरेंज के जो छिलके हैं इसको उतार लिया है, और छिलकों को मैंने इस तरह बारीक बारीक काट लिया है। और अंदर से जो आपका ऑरेंज है वो आप खा सकते हैं। इसको मैंने बारीक बारीक काट लिया है। और उसके बाद मैंने लिया है 3 खजूरें ले लिए हैं मैंने। आप किसी भी कोई भी खजूर यूज़ कर सकते हैं, इसकी जगह आप छवारी भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो और मैंने किशमिश ले लिया है 5 से 7 अदद, देख सकते हैं आप। इसको मैंने अच्छी तरह दोनों को धो लिया है। और बस हमें यही इन चीज़ों की ज़रूरत थी बस। और पानी ले लिया है मैंने तकरीबन 2 गिलास। बहुत ही आसान है, बहुत ही जल्द बनने वाली है। ये खजूरें उठा के आपने इसके अंदर डाल देनी है और ये किशमिश की इसके अंदर ऐड कर दें और इनके छिलके ये भी इसमें शामिल कर दें। और एप्पल जो आपने काटे हैं ये भी इसमें शामिल कर दें। बस इसको आपने हल्की आंच पर तकरीबन 15 मिनट के लिए पकाना है। आपने हल्की आंच पर इसे 15 मिनट के लिए पकाना है, ताकि जो आपके एप्पल हैं और जो ऑरेंज है इसके अंदर से जो भी रस है वो निकल जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 15 मिनट हो चुके हैं और ये देखें हमारा माशाल्लाह कहवा तैयार हो चुका है। आप देख सकते हैं इसका कलर कितना प्यारा येलो येलो है। इसे और कुछ नहीं करना, बस आपने इसे डिश आउट करना है और इसको पी लेना है। इस तरह की रेसिपी आपको यूट्यूब की दुनिया में पहली बार नज़र आएगी। बहुत ही ज़बरदस्त कहवा है। इसको आपने कोशिश ये करनी है कि खाली पेट पीना है। सर्दियों का मौसम है और ज़ुकाम हर बच्चे को लग रहा है, तो आप ये कोशिश करें कि आप खुद भी पिएं और अपने बच्चों को भी पिलाएं। तकरीबन आप हफ्ते में इसको 2 बार इस्तेमाल करें। तो अगर ये रेसिपी आज की मेरी पसंद आई है तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी वाला बटन दबा दें, ताकि मेरी आने वाली हर नई वीडियो सबसे पहले आपके पास हो। बहुत शुक्रिया।